अस्सलामुअलैकुम। ये गाड़ी है होंडा सिविक। तो इसका मसला ये आ रहा है, इसका स्विच नहीं ऑन हो रहा। तो बैटरी की तारें उल्टी लगी हैं, जिसकी वजह से ये मसला कर रही है गाड़ी। तो पहले भी किसी बंदे ने चेक की है गाड़ी, वो कह रहे इसका मसला है स्मार्ट ख़राब है। तब ये स्मार्ट और ये ताला नया है, ये भी इसको लगाने लगे हैं। तो इसको फिर प्रोग्राम करेंगे, तो फिर चेक करते हैं हमारी गाड़ी रेडी होती कि नहीं होती। सबसे पहले तो ये ताला और स्मार्ट इसको फिट करते हैं, फिर जाके चेक करते हैं। पुराना स्टीयरिंग लाइट ये है, नया लगा दिया। स्मार्ट भी ये लगा दिया, पुरानी इसके अंदर ही लगी है। पहले बाहर ही लगा के इसको चेक करते हैं कि हमारा प्रोग्राम होता है कि नहीं होता, फिर आगे चेक करते हैं। स्कैनर लगा लिया होगा हमने। स्मार्ट और ताला जब तक एक गाड़ी का नहीं ना होगा तब तक इसने प्रोग्राम नहीं होना। ये दोनों एक ही गाड़ी के हैं। स्कैनर लगाया, अब लगा के इसको प्रोग्राम करते हैं। हमने जाना मोबिलाइज़र के अंदर, इसमें जाना हमने होंडा में। होंडा के अंदर जाएंगे स्मार्ट की सिस्टम, तो इसने ऑन होना है। जाना इसमें 3 में, ऑल स्मार्ट की आउट, 1 अंदर है। ओके, डबल क्लिक स्मार्ट की वैद इग्निशन कैन स्विच ऑन। पहले इसको हमने नो करना है, फिर हमने करना है ओके। स्विच बटन दबा कर स्विच हो गया ऑन, हमारा स्विच ऑन है। इग्निशन स्विच ऑन, यस ऑफ। छोड़ दे, नहीं छोड़ दे। स्विच ऑन है। अब ये कह रहे हैं चाबी हमने कितनी चलानी है। इसके अंदर हम करेंगे एक कर देना। स्विच कह रहा है ऑफ करो, स्विच ऑफ है। स्विच ऑन, स्विच दोबारा ऑन कर दिया। सिक्योरिटी लाइट ऑफ कह रहा है। स्विच ऑफ, स्विच ऑफ है। स्विच ऑन, ऑफ, स्विच ऑन। प्रोग्राम होगा हमारा सक्सेस। तो अब इसको सलामत है। ये सिक्योरिटी लाइट अभी आ रही है। जब तक हम कंप्यूटर नहीं ना प्रोग्राम करेंगे तब तक ये नहीं होगा। अब इसको कंप्यूटर भी प्रोग्राम करते हैं। रिमोट को चेक कर लेते हैं। ये रिमोट चल रहा है हमारा। दरवाजा, ये रिमोट है, ये रिमोट हमारा चल रहा है। रिमोट प्रोग्राम हो गया। अब इसको कंप्यूटर को प्रोग्राम करते हैं। चाबी हमारी चढ़ गया, ये प्रोग्राम हो गया होगा। स्विच ऑन किया, ये सिक्योरिटी लाइट जो रेड कलर की आ रही है, ये देखो। अब इसको हम क्लियर करेंगे। अब इस स्मार्ट और ताले को हमने फ्यूज बक्से के साथ, वो कंप्यूटर के साथ और ABS के साथ इसको प्रोग्राम करना है हमने। अब ये इसको प्रोग्राम करेंगे। 16 पिन जर्नल, सिस्टम सिलेक्शन के अंदर जाना हमने जाना मोबिलाइज़र के अंदर। मोबिलाइज़र सेटअप। वीडियो तेरे असली बना रहे हैं वो। पहले हमने ABS को प्रोग्राम करना है। प्लेस इसके अंदर जाना है। ये ABS प्रोग्राम हो रहा है हमारा स्मार्ट और ताले के साथ। स्विच ऑफ, स्विच ऑफ है। ऑन कह रहा है तो स्विच ऑन कर दिया हुआ हमने। फिर कह रहा है स्विच ऑफ, स्विच ऑन। रजिस्टर हैज़ बीन कंप्लीट, टर्न इग्निशन स्विच ऑफ। इसको ओके कर दिया। स्विच को अब ऑन करते हैं। स्विच ऑन। और अब हम करते हैं ECM को, कंप्यूटर को प्रोग्राम करते हैं ताले के। इसके अंदर ये करेंगे रिप्लेस ECM PCM। ये हमारा कम्युनिकेशन हो रही
कंप्यूटर के साथ। अब ये कम्युनिकेशन हो गई तो ये हमारी सिक्योरिटी की लाइट बंद हो जानी है इसने। ये स्विच ऑफ, स्विच ऑफ, ये कह रहा है चेक कर लो ऑन। सिक्योरिटी लाइट हमारी बंद हो गई है। अब हमारी गाड़ी भी स्टार्ट होगी। गाड़ी स्टार्ट है हमारी, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी स्टार्ट है। ये ताला भी प्रोग्राम हो गया, स्मार्ट भी प्रोग्राम है। इसका स्मार्ट और ताला ही ख़राब थे, दोनों चीज़ें ख़राब थी, वो नहीं लगाए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी क्लियर है।